ईरान के दुबई अटैक के बाद पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही सवाल घूम रहा है कि क्या बुर्ज खलीफा बिल्डिंग का इंश्योरेंस हुआ है। इसका जवाब है 1000% हाँ। देखो, इस टावर को बनाने वाली कंपनी एमआर प्रॉपर्टीज का डाटा अगर आप एनालाइज करोगे तो साफ पता चलेगा कि इस बिल्डिंग का बहुत तगड़ा इंश्योरेंस लिया गया है। टेक्निकली देखा जाए तो अगर पूरी की पूरी बिल्डिंग को भी कुछ हो जाता है तो उसका सारा हर्जाना और खर्चा इंश्योरेंस कंपनी ही उठाएगी। लेकिन ये कोई मामूली पॉलिसी नहीं है। बुर्ज खलीफा का बीमा इतना बड़ा है कि इसे कोई एक कंपनी हैंडल ही नहीं कर सकता, क्योंकि कई बड़ी कंपनीज ने मिलकर इसका इंश्योरेंस किया है। इस बिल्डिंग की सुरक्षा के लिए हर दिन का प्रीमियम लगभग 80 से 90 लाख रुपए पर डे तक जाता है, क्योंकि बुर्ज खलीफा की कीमत कोई छोटी मोटी नहीं बल्कि पूरे 13,000 करोड़ रुपए की है। क्या अब आप दुबई जाना चाहोगे बुर्ज खलीफा देखने? कमेंट में बताओ।